सोचिए इनमें से बहुत सारे लोग सर्कल के बारे में जॉनथन टीएसएम के प्लेयर्स को यहाँ पर स्पॉट कर रहे हैं, करके पिक्स यहाँ पर निकालते नजर आ जरूर सकते हैं। आप देखिए एक्विनॉक्स को यहाँ पर पिक जरूर किया जाएगा और क्लच गॉड दूसरी तरफ सुपारी गैंग के प्लेयर्स को पिक करते नजर आ रहे हैं। क्या ये पहला गेम होगा जो गॉडलाइक अपने हिस्से में ऐसा चिकन डिनर लेकर के जा पाएगी या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि इनके पास सारे प्लेयर्स जीवित है सर्कल के अराउंड, यही लोग हैं जो खेल रहे हैं। टीएसएम की स्क्वाड इसी के साथ एलिमिनेट होते हुए 7वें पायदान थे। 3 फिनिशर्स उनके पास है, बट नो टोटल फिनिशर्स गॉडलाइक के पास आपको देखने को मिलेंगे। मोस्ट प्रोबेबली डैडी आखिरी प्लेयर जो सर्वाइव कर रहे थे सुपारी गैंग के, वो भी यहाँ पे खत्म हो चुके हैं। 2 ही फिनिशर्स के साथ वो एलिमिनेट हुए। बट टीम गॉडलाइक को आप देखे, पिछले मैच का जो बदला था वो जरूर उन्होंने यहाँ पे पूरा करा, बट अभी भी रेवरेंट जो हिल बैटल कर रहे थे वो अभी भी सर्वाइव कर रहे हैं। पैराडॉक्स वहां पे बचे हुए 5 टीमें 10 प्लेयर सर्वाइव करेंगे। गॉडलाइक टोटल 4 प्लेयर के साथ सर्वाइव कर रहे हैं। बट स्काईलाइट की बात करी जाए एक बार फिर से, डेस्ट्रो जो हील बैटल करते हुए आपको दिखाई देंगे। देखना पड़ेगा कि कितने फर्स्ट एड है। चलिए 15 फर्स्ट एड उनके पास हमें देखने को मिलने वाले। कोई और हील बैटल कर रहा है, पैराडॉक्स वो भी हील बैटल कर रहा है। बट गॉडलाइक ये पहला मैच हो सकता है जब वो विनर चिकन डिनर निकाल के जाए अपनी टीम के लिए। बहुत समय तक ऐसे खेला गॉडलाइक के प्लेयर्स ने, लेकिन अब तो ये गेम उनको चाहिए था। एक्सो के प्लेयर्स दूसरी तरफ, मच नीडेड गेम फॉर एक्सो। अगर उनको भी यहां पर चिकन डिनर मिल जाए तो क्या ही बात होगी, बट प्लेयर एडवांटेज रखना एक्सो को देखना पड़ेगा किस तरीके से वो रख सकते हैं। नियो धीरे धीरे आगे जा रहे हैं, उनके हाथ में एक यूएमपी हमें नजर आ रही है। 4 टीमें अभी भी यहां पर जीवित हमें नजर आ जरूर रही हैं। वहीं पर 258 डैमेज यहां पर नियो ने कर रखा है। उनको लग रहा है कोई ना कोई प्लेयर, कोई ना कोई टीम इंपैक्ट ऊपर की तरफ को हो सकते हैं, तो उनके अगेंस्ट कैसे फाइट लेंगे, उनके लिए इंपॉर्टेंट सवाल। ये बैटल ये 4v2v2v1 का बन जाता है, जिसमें एक प्लेयर तो खैर सर्कल के बाहर है। तो अब गॉडलाइक के प्लेयर्स 9 फिनिशेस को 13 कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। बट फिलहाल के लिए जो 2 प्लेयर हैं 7C के, वो बहुत ज्यादा बाहर है सर्कल के। एक्सो का एक प्लेयर है जो कि सर्कल के बाहर है, दूसरा प्लेयर एज पे मौजूद है। मुझे नहीं लगता वो भी सर्कल के अंदर रहेंगे, थोड़ा सा अंदर जाने की उनको जरूरत पड़ने वाली। एक्सो 3 फिनिशर्स के साथ है। स्काईलाइट को आप देखें फिनिशर्स निकाले नहीं, बट टॉप 5 में अपनी टीम को वो लेके आए। क्या वो टॉप 3 तक आ सकते हैं, क्या वो टोटल 10 प्लेसमेंट पॉइंट निकाल सकते हैं, वो हमें जरूर देखना पड़ेगा। बट मात्र 4 फर्स्ट एड बचे हुए, आखिरी संतुष्ट होना पड़ेगा 8 प्लेसमेंट पॉइंट से ही डेस्ट्रो को। और चलिए एक और फर्स्ट एड लगाया, मात्र 3 आखिरी बचेंगे। 303 मीटर दूर सर्कल के अंदर जाना है, पॉसिबल नहीं। बट आप देखें नेक्स्ट सर्कल वापस गॉडलाइक के खेमे में जाता हुआ। 7C काफी ज्यादा क्लोज है। क्लच गॉड की बात करें, वहां पे अलादीन को डाउन किया। लास्ट प्लेयर प्रिंस अपनी टीम से सर्वाइव करेंगे। देखते हैं क्या ये क्लच सिचुएशन अपनी टीम के लिए बना सकते हैं। बट टोटल 10 क्लच नहीं हो सकता। जॉनथन ने वहां पे स्पॉट किया। इमॉर्टल वो भी डाउन हो चुके हैं। नियो के दौरान लास्ट प्लेयर इस बार एक्सो के सर्वाइव करेंगे। फेयर्स वो भी डेस्ट्रो को देखे, बट आप डेस्ट्रो को देखे दूसरा पायदान अपनी टीम के लिए लगाते हुए